भाई जो है हमारी बाइक ये वाली नहीं है, ये वाली खड़ी है हमारी बाइक। तो टाइम 11:52 एंड 11। तो बाइक जो है हमारी लास्ट टाइम जो सर्विस हुई थी वो 10,000 समथिंग में हुई थी और अभी भाई 19,400 चल चुकी है। 19,000 है, 9,000 किलोमीटर चला के फिर सर्विस में आ रहा है। 9,000 किलोमीटर के बाद सर्विस हो रही है इसकी, क्या बात है। तो ये भी अभी नया हो जाती है। ये वाला भाई V3 वर्जन है। रवि ये वाला लेके आना कह रहे हैं यार अपा 4.0 पुराने मॉडल खड़े और एक ये वाली बाइक है हमारी, तो ये वाली V2। तो इसकी भी सर्विस होगी, दोनों की सर्विस होगी। वो टेस्टिंग कर रहे हैं हमारी बाइक चला के। चलो अच्छी बात है। बाकी ये हमारी जो बाइक है वो स्टार्ट हो चुकी है सर्विस के लिए, अभी टेस्टिंग चल रही है इसकी। यामा बच्चे कितने क्यूट है यार, कितने अच्छे खेल रहे, देखो सारे ने इकट्ठे। बाकी यार फाइनली हम गर्मी में भटकने के लिए वीडियो रखे निकले। मौसम अच्छा है, फिर मौसम अच्छा है, ऐसी बात नहीं है। अच्छा टाइम हो गया 12। अभी जो बाइक है वो है ना दे आए सर्विस के लिए, बट उसका जो नंबर है वो आएगा 2:30-3 बजे के आसपास। तो यानी कि 4:30-5 बज जाएंगे। तो उसके बाद भी हमारे पास इतना सारा टाइम था कि हम करें क्या, बिजी यानी कि वहाँ पे तो क्या कर सकते हैं, बैठे बोर हो जाएंगे। तो फिलहाल अभी जो प्लान है वो बन गया हमारा एलांटे मोड़ का। तो अभी पैदल जा रहे हैं, फिर इतनी दूर से आ रहे हैं वहाँ से अभी यात्रा भाई लोग। तो अभी एलांटे जा रहे हैं, तो वहाँ पे कुछ एंजॉय करेंगे, देखते हैं वहाँ पे क्या होने वाला है फिलहाल। तो बाकी जो बाइक की सर्विस वगैरह वो भी जाके दोबारा फिर बनाएंगे, फिर पता चलेगा। यानी कि काफ़ी अच्छी है, देखो क्या कितने अच्छे तरीके से बनाया हुआ भाई। देखो रोबोट, जिसमें मूवी देखी होगी इसकी तो आपको पता चल जाएगा। सो काफ़ी अच्छा बनाओ। कुलचा वी आर हंग्री, दैट्स व्हाई वी आर इन टपरी। ओ ये भाई कुलचे अभी तैयार हो रहे हैं। तो अंकल जी हमारे कुलचे देखो रेडी, कुलचे। अरे रवि इधर आया, ये देख क्या खा रहा है, देख कैसे खा रहा है, देख मुझे खिला दे। वाओ एंट्री, वेलकम टू अटलांटा। और ये वाली चीज़ अपडेट कर दी भाई, और लव अटलांटे वो लिखा हुआ वहाँ पे। सो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बनाया हुआ है। कोड़ा तो 2 भी है। चन्नी रवि ये अभी अपडेट किया है नए वाले, काफ़ी अच्छा है। फिर वेरी गुड। करेंगे यहाँ पे थोड़ा सा कुछ रील्स वगैरह बनाएंगे, वीडियो शूट, फोटोग्राफी वगैरह करेंगे ना। ओए हाँ बोल मैं पुष्पा बोलेगा नहीं। हाँ बोल नहीं, यहाँ पे लड़ाई हो जाएगी अभी। हम बनाएंगे वीडियोस, यस बस फोटो नहीं वीडियोस। फोटो खींचेंगे ना। ये थक गया भाई, फोटो खींच के इतनी थक गया, रील इतनी अच्छे बनाई ना, बढ़िया मस्त एक नंबर की भाई। पूरा ग्राउंड खाली करा दिया हमने, पूरा ग्राउंड अटलांटे मोड़ा करके। उस तरफ दोनों लिफ्ट है आने जाने की, और इससे अगर आपने ऊपर जाना तो ऊपर भी जा सकते हो। और ये शोरूम आ गया, ये वाला भाई डी एक्टिव, यानी काफ़ी अच्छा लग रहा है ये वाला लोगो। और लाउस एनफील्ड काफ़ी अच्छा है ये वाला। देखो भाई ओनली शर्ट सिर्फ 2,000 रुपये की है, कितनी सस्ती है और काफ़ी ज़्यादा बड़ा भाई। यहाँ पे पूछा, यहाँ पे देखो लिखा हुआ सारा कुछ, आपने किस तरफ जाना है या कैसे है जो भी है। क्योंकि शीशा है कि नहीं? शटर लाइका पहने ना वेट साइड, और ये येलो 50% सेल यहाँ पे। कौन सा है ये वाला? ये लिखा हुआ ठीक है ना यहाँ पे। और पर यहाँ पे ड्रेस कपड़े वगैरह पर इसकी ज़रूरत नहीं है। और गेमिंग का कहाँ पे है? गेमिंग का ऊपर था ना। वाओ नाइस। अब देखो 3rd फ्लोर पे ट्रेन चल रही है बाबी, 3rd फ्लोर पे ट्रेन। ऐसी भी ट्रेन कहाँ पे मिलेगी आपको, कितनी अच्छी है। वाओ नाइस गाइस। परी में झुंटी ले रहा हूँ, देख परी में। वाह यार ऐसे मोल झुंटी, क्या बात है। टॉप वाला फ्लोर यहाँ पे आपको मिलेगा सारा गेमिंग जोन,
यहाँ पे इतनी सारी गेम है, बहुत सारी गेम्स वगैरह। देखो कितनी सारी गेम है बच्चों की, बॉस वैन पता नहीं क्या क्या भाई वहाँ पे। काफ़ी बड़ा ये वाला ऊपर वाला हॉल। तो अभी दिखाते हैं आपको कौन कौन सी गेम है यहाँ पे। ये देखो बस वाली कितनी अच्छी है। व्हाट इज दिस, आई डोंट नो। बाइक लाइव बिल्कुल। वाओ, ये देखो बच्चे, ये बस। ये भी देखो कितनी अच्छी है। वाओ, वो देखो, ये देखो जिद्दी। नहीं मुझे ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, वो बोले जिद्दी बच्चे। ये देखो भाई कितना अच्छा है। ये क्या है, आई डोंट नो, मुझे नहीं पता इसके बारे में। कैसे ये गेम? अच्छा, एक गेम की में भी कार्ड के साथ वही पेमेंट होता है। यहाँ पे कार्ड बन जाता है इनका। कोई भी कार्ड। अच्छा, देखो पैसा होता है 1 लाख। तो अभी लंच करने के बाद और डाइजेस्ट करने के लिए बोल रहे हैं कि डाइजेस्ट करते हैं पेप्सी। क्या सही है ये? आप नीचे कमेंट में बताइएगा। ये मेरी फिजिक ख़राब करेगा और कुछ नहीं है। तो अभी फिर से जा रहे हैं। अभी हम कहाँ पे? ये वाली रवि की बाइक अभी होएगी सर्विस। और ये वाली बाइक यार हमारी सारी कंप्लीट हो चुकी है। नया चैन सेट डल गया हमारा, ख़राब तो फिर बाकी सर्विस सारी हो गई। ये खुला हुआ यहाँ से, हम यहाँ पे लेट हो गए फिलहाल, तो ज़्यादा तो वो भी खुला नहीं हुआ। बाकी पता करेंगे क्या क्या चेंज किया इसका। बाकी चला के ही पता लगेगा इसका मोस्टली। तो कैसी लग रही है गाड़ी? ऊपर खड़ी अभी ये भी खोला हुआ है, चैन सेट है, ऑयल चेंज हो गया इसका। बाकी तो देखेंगे बाद में। देखो